हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ मी योर ब्रदर सागर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द इंडियन गरुड़ गाइस। तो गाइस आज चलिए करते हैं आपकी फरमाइशों के ऊपर, और आज मेरी खुद की फरमाइश है तो जो कि आज मैं एक ब्लॉग आपके लिए डालूंगा जो भी गोवो गो सराउंड 930 250 वाट के ऊपर है। तो चलिए इसका साउंड टेस्ट करते हैं और कैसा साउंड आता है वो भी चेक करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के ब्लॉग को। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज के सॉन्ग को। तो ये है नॉन कॉपीराइट सॉन्ग, तो चलिए शुरू करते हैं। Karma's got a thing for me. We all dance, make let's keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me. You see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down. My smile will kill when I cut you out. It's karma. It's okay to hurt your voice screaming in my face. I know you got a bark and you don't got bite. Tell me, what's that like? What's that like? Being that insecure, acting up, immature. Had enough, I'm so bored. I'm so bored. You know what you are, your baby, little baby. You, now you got her 'cause you made me. Yeah, you know what you are, your baby, little baby. You only got her 'cause you made me bored. It's karma. It's karma. Karma's getting funny. We all dance, make let's keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's getting funny. You'll see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down. I swear I will kill when I cut you out. Snip, snip, cutting your bullshit with a plot twist. Don't waste my time, man, do toxic. I see you looking at me like she's so sweet. She's so nice, I can do what I like. Right on, did I make you cry? I forgot that you know what you are, your baby, little baby. You, now you got her 'cause you made me. Yeah, you know what you are, your baby, little baby. You only got her 'cause you made me bored. It's karma. It's karma. It's karma. Step, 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 step. I'm so bored. तो गाइस आप लोगों ने सुन लिया होगा साउंड की कैसा साउंड है, और प्लीज़ हेडफोन का ज़रूर यूज़ करिएगा तभी पता लगेगा आपको बेस कैसा है। मैंने पहले भी आपको कितनी बार बताया, और अगर आप नहीं हेडफोन लगाते हैं तो आपको बिल्कुल पता नहीं लगेगा कि क्या बज रहा है क्या नहीं बज रहा है। सिर्फ गाना जो मतलब जो लिरिक्स है वही सिर्फ पता लगेगा, बाकी और कुछ पता नहीं लगेगा। दूसरा एक बंदा है लूसीफर करके कोई है, जिस बंदे ने मेरे को कमेंट किया कि हाँ भाई 250 वाट तो लग नहीं रहा, 80 वाट का लग रहा है। तो भाई एक बार आप जा कर के फर्स्ट वीडियो आप देख लो पहले कि हाँ भाई कि 250 वाट में और 80 वाट में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तब आपको पता लगेगा। कैसे बच्चों वाली बातें करें, अगर आप बच्चे हैं तब ऐसे बात कर रहे होंगे, ठीक है। तो अगर आपको नहीं पता लग रहा तो फर्स्ट ब्लॉग जाके आप देख लेना, इसका जो भी अनबॉक्सिंग की थी मैंने, ठीक है। तब आपको पूरा कुछ पता लग जाएगा कि कैसा साउंड है क्या है। उसके बाद भी मैंने बहुत सारी वीडियोज़ डाले हुए हैं, तो आप एक बार उसको चेकआउट करिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। टिल देन गुड बाय, हाई ऑन फ्लाई एज लाइक अ गरुड़ गाइस। ओके बाय। Go, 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 go.